मिस्टर संजय सिंह जी, प्लीज पिक अप द कॉल। संजय सिंह जी, आपका फ़ोन आया है। आपका घर से फ़ोन आया है संजय सिंह जी, प्लीज़ थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। आपकी मम्मी फ़ोन कर रही है संजय सिंह जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। प्लीज़ पिक अप द कॉल संजय सिंह जी, प्लीज़ पिक अप।